मम्मी गाजर अपने दो शरारती बच्चों छोटू और आटी लल्लू गाजर के साथ रहती थी। एक दिन दोनों ने कार फ्रीजर खोला और बर्फ के टुकड़े पर स्केटिंग करने लगे। वही मम्मी गाजर आज चिल्लाई, सीधे रहो, सूप में डाल दूंगी। छोटू बोला, मम्मा हम तो पहले से ही सूप स्टार्स हैं। मम्मी गाजर मुस्कुराई, दोनों को गोद में उठाया और बोली, चलो अब गाजर डांस पार्टी। और फिर फ्रिज में शुरू हुआ एक जबरदस्त गाजर डांस शो, जहां डीजे ब्रोकोली बीट बजा रहा था।